अस्सलामुअलैकुम। वीडियोस पीके में खुशामदीद। मेरा नाम है हसन रज़ा। वीडियोस पीके को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कीजिए। आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं इस ड्रोन की अनबॉक्सिंग। ये ड्रोन है, करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, देखेंगे ड्रोन कैसा है। और ये एक कैमरा ड्रोन है, तो इसके करेंगे हम अनबॉक्सिंग। तो चले, यहाँ पे है टेबल, तो यहाँ पे हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे है इसका बॉक्स ड्रोन का, देख सकते हैं ये इसका बॉक्स है। तो हम यहाँ से इसको अनबॉक्स किए लेते हैं। तो यहाँ से इसको ओपन करते हैं। ये जो है वो कैमरा ड्रोन है। तो हमें यहाँ पे ये देखने को मिलता है पैकेजिंग, और वही यहाँ पे है ये ड्रोन को बाद में देखते हैं हम। यहाँ पे जो है इसमें क्या है, इसको बाहर निकाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं। ये जो है इसके एक्स्ट्रा जो है वो विंग्स है, 1 2 3 4 ये विंग्स है। ये चार्जर है, चार्जिंग टेबल, ये एक स्क्रू है, इस तरह से इसका पेच वगैरह लगा सकते हैं। बस यही है, और देखते हैं कि बॉक्स में क्या है। तो यहाँ पे है ये बॉक्स, ये इसकी पैकेजिंग है, और ये है बॉक्स में हमें इसका कैरिंग केस देखने को मिल जाता है। बॉक्स में ये इसका यूज़र मैनुअल है। तो इसको यहाँ पे करते हैं और यहाँ पे इसको देख लेते हैं। तो ये है हमारा ड्रोन। इस ड्रोन को आप देख सकते हैं, इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पे इसका ड्रोन, ये हमारा ड्रोन है, इसको ऑन करते हैं ऐसे, और ऐसे और ऐसे। ये ड्रोन है, इस ड्रोन को आप देख सकते हैं। ये जो है वो कैमरा ड्रोन है, इसके यहाँ पे जो है वो कैमरा लगा हुआ है। तो यहाँ पे इसका यहाँ पे जो है इसका बटन लगा हुआ है, देख सकते हैं। इसको प्रेस करते हैं, ड्रोन जो है वो ऑन हो चुका है। देख सकते हैं ड्रोन जो है हमारा ऑन हो चुका है। इसको जो है इसकी एक एप्लीकेशन होती है, उसके ज़रिए इसको कनेक्ट करना होता है। तो ये ड्रोन है। अब जो है इसकी जो है फ़्लाइट वगैरह जो है इसके जो है ना वीडियो जल्द आएगी। तो चलते हैं वीडियो के एंड की तरफ। इस ड्रोन की अनबॉक्सिंग आपने देखी, कैसी लगी कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इस ड्रोन की जो है वो क्या कहते हैं, फ़्लाइट वाली और कैमरा की वीडियो भी इंशाल्लाह जल्द ही वीडियो स्पीकर पे आ जाएगी। तो वीडियो स्पीकर को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूँगा आपको अगली वीडियो में।